It has many exercises, not only one, but four exercises. Okay, so I've started with diaphragmatic breathing exercise. Okay, I have sent the YouTube link in the group. So please check the YouTube link after this class. Okay, so that it will be easy for you to understand how to do the procedure. Okay, so there are four types of breathing exercise. Number one is diaphragmatic breathing, glossopharyngeal breathing, first lip breathing, and last is segmental breathing. ठीक है, segmental breathing के अंदर और तीन exercises है, that is apical breathing, lateral costal expansion, and posterior basal expansion. Okay, so in the last class I taught you about diaphragmatic breathing. Okay, so in today's class I will teach you about glossopharyngeal breathing and pursed lip breathing. So this was about diaphragmatic breathing. Please go and check your YouTube link. ठीक है, एक बार check कर लो. It is in Hindi. It is very easy to understand and very easy to demonstrate also. Okay, you can perform it at home also and tell your family members also whenever they have difficulty in breathing. ये breathing exercises they can practice. Okay, so today we will start with glossopharyngeal breathing. Okay, so glossopharyngeal breathing, it is a means of increasing a patient's inspiratory capacity. How to breathe? ठीक है, कैसे inhale करना है, कैसे सांस लेना है. So that this type of breathing helps the patient to inhale more air. ठीक है, कैसे सांस लेना है, how to take so much of air into the lungs. So this exercise is putting importance on only inspiratory capacity. ठीक है, सम पेशेंट्स क्या होता है कि वीकनेस, मसल वीकनेस हो जाते हैं. ठीक है, देयर डायफ्राम इज वीक, क्योंकि डायफ्राम इज बेसिकली मसल्स, तो मसल वीकनेस हो जाते हैं डायफ्राम, या अब्डोमिनल मसल्स वीक हो जाते हैं. ठीक है, और समटाइम्स व्हाट हैपन इज द इंस्पिरेटरी मसल्स, ओके, योर नेक, ओके, योर माउथ, ओके, सो व्हाट हैपन इज द मसल्स दे बिकम वीक हो जाते हैं. ठीक है, जब मसल्स वीक हो जाते हैं तो पेशेंट सांस नहीं ले पा रहे, दे आर नॉट एबल टू टेक इन ऑक्सीजन प्रॉपरली. ठीक है, सो ये ग्लॉसोफैरिंजियल ब्रीथिंग इज बेसिकली फॉर पेशेंट्स टू हेल्प इन इनहेलिंग ह्यूज अमाउंट ऑफ ऑक्सीजन. दैट इज कॉल्ड एज इंस्पिरेटरी कैपेसिटी, कि कितना वॉल्यूम वो एयर ले सकते हैं अपनी लंग्स पे. दैट इज बेस्ड ऑन ग्लॉसोफैरिंजियल ब्रीथिंग. So it is taught to patients who have difficulty in deep breathing. ठीक है, so patients having difficulty in breathing, shortness of breath. ठीक है, so we can teach these breathing exercise. Then it is used for ventilatory dependent patients due to absent or incomplete innervation of diaphragm. Okay, so patients who are having injury. ठीक है, cervical injury, spinal injury हो गया, और any you can say neuromuscular injury या disorders. ठीक है, हमारी जो muscles weakness हो जाते हैं, या muscles में injury हो जाते हैं, abdominal muscles में injury हो जाते हैं, या diaphragm में injury हो जाते हैं accident की वजह से, या spine में injury हो जाते हैं accident, मतलब there is some injury or there is some infection. So because of these infection and injury and muscle weakness, उनकी वजह से patient is not able to breathe properly. ठीक है, वो अपनी diaphragm, अपनी जो chest है वो expand नहीं हो रहा है because of the muscle weakness. ठीक है, so for those patients we teach glossopharyngeal breathing. Then glossopharyngeal breathing with inspiratory action of neck muscles can reduce ventilatory dependence. मतलब patients who are having shortness of breath. ठीक है, अभी कोरोना वायरस की वजह से पेशेंट्स आर हैविंग शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ, है ना, सांस लेने में दिक्कत होता है, सो दैट इज व्हाई दे नीड ऑक्सीजन. ठीक है, घर पे भी ऑक्सीजन कॉन्सेंट्रेटर भी होता है, सो दे नीड ऑक्सीजन टू ब्रीथ. ठीक है, व्हाई, बिकॉज देयर मसल्स, बिकॉज ऑफ इन्फेक्शन. ठीक है, सम एंड ऑल्सो बिकॉज ऑफ द मसल वीकनेस. ठीक है, सो दे आर डिपेंडेंट ऑन ऑक्सीजन. ठीक है, दे आर डिपेंडेंट ऑन वेंटिलेशन. सो these muscles, glossopharyngeal breathing exercise, these exercises are very helpful for patients who are dependent on oxygen. Okay, and
with the help of their neck muscles. Okay, these are called the inspiratory muscles. Okay, neck muscles, with the help of neck muscles, with the help of the muscles of the mouth, the face, facial muscles, patient are able to take breathe, to take deep breath. Okay, and they are also used in emergency procedure for malfunction of ventilator. ठीक है, मान लो वेंटिलेटर खराब हो गया, आईसीयू के अंदर एक वेंटिलेटर मशीन होता है. ठीक है, इट इज हेल्पफुल फॉर पेशेंट्स टू ब्रीथ. ओके, पेशेंट आर नॉट एबल टू ब्रीथ, लंग्स वीक हो जाते हैं, लंग्स कमजोर हो जाते हैं, सो वी पुट पेशेंट्स ऑन वेंटिलेटर. मान लो वेंटिलेटर खराब हो गया, ठीक है, वेंटिलेटर इज नॉट फंक्शनिंग. ओके, और एनी इमरजेंसी सिचुएशन, फिर उन पेशेंट्स को हम क्या सिखाते हैं, ग्लॉसोफैरिंजियल ब्रीथिंग. वी टेल द पेशेंट टू डू दिस एक्सरसाइज. ठीक है, इज दिस क्लियर टू एवरीवन? यस मैम. ओके, सो इन दिस, हाँ, सो ग्लॉसोफैरिंजियल ब्रीदिंग इज ऑल्सो कॉल्ड एज फ्रॉग ब्रीदिंग. ठीक है, फ्रॉग ब्रीदिंग. ठीक है, यू कैन सी द पिक्चर्स हियर, लैरिंग्स ओपन, लैरिंग्स क्लोज. ये ओके, सो द लैरिंग्स इज ओपन, द लैरिंग्स इज क्लोज्ड, लैरिंग्स ओपन, लैरिंग्स क्लोज. सो दिस इज हाउ वी डू द प्रोसीजर. सो आई विल शो यू मोर. तो प्रोसीजर में पहले तो पेशेंट को बोलना है यू कैन सिट. ठीक है, पुट द पेशेंट इन फाउलर्स पोजिशन और सेमी फाउलर्स पोजिशन. ठीक है, सो फर्स्ट यू टेल द पेशेंट टू सिट इन अ चेयर और सिट ऑन अ बेड विथ पिलोस सपोर्ट करने के लिए. देन टेल द पेशेंट टू टेक सेवरल गल्प ऑफ एयर. ठीक है, पेशेंट को बोलना है कि यू कैन टेल द पेशेंट टू से गल्प, गल्प, द वर्ड गल्प. ठीक है, जी यू एल पी. ठीक है, उससे क्या होता है, व्हेन पेशेंट इज सेइंग गल्प, ठीक है, सो ऑक्सीजन, द एयर इज गोइंग मोर इनसाइड द पेशेंट्स माउथ. ठीक है, सो वी टेल द पेशेंट टू से गल्प, गल्प. ठीक है, जब गल्प बोलते हैं ना, तो पेशेंट इज टेकिंग मेनी मोर ऑफ ऑक्सीजन इनटू द माउथ. ठीक है, सो वी टेल द पेशेंट टू से 6 to 10 टाइम्स गल्प. ठीक है, सो पेशेंट टेक सेवरल गल्प ऑफ एयर 6 to 10 टाइम्स. देन बाय क्लोजिंग द माउथ द टंग पुशेस द एयर बैक एंड ट्रैप इट इन द फैरिंक्स. देन द एयर इज फोर्स इनटू द लंग्स व्हेन द ग्लॉटिस इज ओपन. ठीक है, तो व्हेन वी से गल्प, ठीक है, सब एवरीवन से गल्प राइट नाउ, सब बोलो गल्प. व्हेन यू से गल्प, हाउ व्हेन यू से गल्प यू कैन, हाउ व्हेन यू से गल्प यू कैन फील मोर ऑक्सीजन इज गोइंग इनटू योर माउथ. है ना, क्योंकि गल्प बोले, जी इज फॉर ओपनिंग द माउथ. ठीक है, पी इज फॉर क्लोजिंग. ठीक है, सो जी फॉर ओपनिंग एंड पी फॉर क्लोजिंग. तो व्हेन यू से गल्प यू आर टेकिंग मोर ऑक्सीजन इनटू द माउथ. ठीक है, सो यू से 6 to 10 टाइम्स कंटिन्यूअसली गल्प गल्प गल्प, ऐसे बोलना है. ठीक है, सो इससे क्या होता है, बाय क्लोजिंग द माउथ यू आर टेकिंग मेनी ऑक्सीजन. ओके, सो द टंग पुशेस द एयर, जो भी माउथ के अंदर एयर है, वो जो टंग है वो उसको पुश करते हैं पीछे इनटू द एंड ट्रैप इट इनटू द फैरिंक्स. सो यू कैन सी द एरोज हियर. ठीक है, जब गल्प बोलते हैं तो द एयर इट इज बीइंग पुश्ड बाय द लंग्स एंड इट विल गो इनटू द फैरिंक्स. ठीक है, एंड द एयर इज देन फोर्स्ड टू गो डाउन इनटू द लंग्स. ओके, व्हेन द ग्लॉटिस इज ओपन. सो दिस exercise is very helpful because it increases the depth of inspiration. मतलब जो हमारी inspiration capacity है, कितना हम air ले सकते हैं हमारी मुंह के अंदर, and it will go back into the pharynx and go down to the lungs. ठीक है, so this is very helpful to increase the vital capacity of the patient and patient's inspiratory and vital capacity. So inspiratory capacity भी increase हो रहा है, vital capacity increase हो रहा है, tidal volume increase हो रहा है हमारी lungs के अंदर. ठीक है, so this is very very effective. Okay, so video देख लेना. Okay, I've sent the video on glossopharyngeal breathing exercise. उसमें देख लेना कि how the patient is doing. ठीक है, वो कैसे gulp बोल रहे हैं, और जब gulp बोलते हैं तो वो कैसे how the you know how the air is going into the lungs. Okay, so this is a very good exercise. Okay, for patients with breathing difficulty. Is this clear? Yaad rakhoge glossopharyngeal breathing. Okay, yaad rakhe G for
ग्लॉसोफारेंजियल एंड जी फॉर गल्प. ठीक है, तो इसमें क्या बोलना है, गल्प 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 फॉर 6 to 10 टाइम्स. ठीक है, व्हेन यू से गल्प मेनी एयर ऑक्सीजन और एयर इज गोइंग इनसाइड आवर माउथ. ठीक है, सो दैट व्हेन एयर इज गोइंग इनसाइड आवर माउथ, हमारी मुंह के अंदर एयर है तो वो जो हमारी टंग है वो उस एयर को पुश बैक करते हैं पीछे इनटू आवर फैरिंग्स. ठीक है, फिर वहां से नीचे जाते हैं टू द लंग्स. ठीक है, सो दिस इज ग्लॉसोफैरिंजियल ब्रीदिंग और इट इज कॉल्ड एज फ्रॉग ब्रीदिंग. ठीक है, एनीबॉडी हैज एनी डाउट्स? नो मैम. नो मैम. When you see the video, na, when you see the video, you will understand. बहुत ही simple procedure है, बहुत ही simple exercise है. ठीक है? Okay, ma'am. Okay. So next is called pursed lip breathing. ठीक है? So this is also another breathing exercise, a very simple breathing exercise. इसके लिए कोई सामान कुछ नहीं चाहिए. You just have to sit like. Diaphragmatic breathing and glossopharyngeal breathing, same pursed lip breathing also you have to tell the patient to sit in a Fowler's position or semi-Fowler's position. Okay, so let us see first what is the definition of pursed lip breathing. It is a strategy that involves lightly pursing the lips together during controlled exhalation. So in this, which are the parts that we use, that is mostly the lips and the nose. ठीक है, so breathe in from the nose. ठीक है, inhale 1 2. ठीक है, अपने अंदर count कर लेना 1 2. Okay, for 2 seconds. Okay, so inhale 1 2. फिर उसके बाद purse your lips. ठीक है, and breathe out slowly. जब हम breathe out करते हैं, जब exhale करते हैं तो 1 2 3 4. ठीक है, अंदर ही काउंट, यू काउंट इन योर माइंड. ठीक है, जब इनहेल करते हो तो 1 2, जब एक्सहेल करती हो बाहर निकाल देते हैं कार्बन डाइऑक्साइड, फिर 1 2 3 4. तो ये काउंट कर सकते हैं अपनी माइंड में. ठीक है, एंड व्हेन यू डू इट इन अ पेशेंट, जब तुम असिस्ट कर रहे हो पेशेंट के ऊपर, देन यू कैन काउंट. ठीक है, यू कैन काउंट 1 2 एंड जब एक्सहेल करते हैं 1 2 3 4. So pursed, this is called pursed lip breathing. So this is taught to patient with COPD to deal with episode of dyspnea. ठीक है, so patients with COPD, chronic obstructive pulmonary disease. ठीक है, इसमें क्या होता है, mucus secretions ज्यादा हो जाते हैं हमारी lungs के अंदर, so we need to remove the secretions and also patient has difficulty because of inflammation, because of infection. ठीक है, so उसको to maintain a good healthy breathing pattern, we need to teach patient pursed lip breathing. What does it do? It helps to improve ventilation. ठीक है, how air is going from the nose to the trachea, from the trachea नीचे जा रहे lungs पे. ठीक है, फिर exchange of gases हो जाते हैं, then carbon dioxide निकल जाते हैं, you know, go back to the trachea and from the mouth or from the nose, carbon dioxide will come out. That is the pura ventilation or the pura breathing pattern. So this, it helps to improve ventilation and releases trapped air in the lungs. ठीक है, so sometimes क्या होता है, हमारी जो lungs के अंदर alveoli में there can be some trapped air. वो जो air है वो proper exchange नहीं हुआ. ठीक है, so that trapped air we will try to remove it. उसको release कर लेंगे. So we will try to release the trapped air in the lungs. So this is the best exercise for such condition. Then keep the airways open longer and prolonged exhalation slows the breathing rate. Then it moves old air out of the lungs and allow new air to enter the lungs. So this pursed lip breathing is very effective so that new air will go into our lungs aur jo carbon dioxide hai wo bahar nikal denge. Okay, from the mouth. Okay, so here breathe from the nose. Okay, so this is a procedure. Okay, first step is
रिलैक्स योर नेक एंड शोल्डर मसल्स. ठीक है, पेशेंट को बोलना है कि रिलैक्स होना है, नो नीड टू पुट स्ट्रेन और स्ट्रेस ऑन द मसल्स. जो हमारी नेक मसल्स है, फेशियल मसल्स है, उसमें कोई स्ट्रेस नहीं होना चाहिए. पेशेंट, टेल द पेशेंट टू रिलैक्स. फिर पेशेंट को बिठाना है. यू कैन टेल द पेशेंट टू सिट इन अ फाउलर्स पोजिशन और सेमी फाउलर्स पोजिशन. ओके, देन टेल द पेशेंट टू ब्रीथ इन, इनहेल करना है, सांस ले लो. ठीक है, फ्रॉम द नोज. ओके, टेल द पेशेंट टू ब्रीथ एयर फ्रॉम द नोज. ठीक है, फॉर टू काउंट, वन टू. ठीक है, सो when you do this procedure, ठीक है, तो वो जो काउंट है वन टू, वो अपनी माइंड पे काउंट कर लेना. ठीक है, सो when you breathe from the nose, वन टू काउंट कर लेना. ठीक है, कीपिंग योर माउथ क्लोज. ठीक है, तो जो योर माउथ शुड बी क्लोज्ड. ओके, यू ब्रीथ फ्रॉम द नोज. डोंट टेक अ डीप ब्रेथ. ठीक है, नॉर्मल ब्रेथ लेना है, ज्यादा डीप ब्रेथ नहीं लेना चाहिए. लाइक डायफ्रामेटिक ब्रीदिंग, ओके, वी शुड नॉट टेक डीप ब्रेथ, नॉर्मल ब्रेथ काफी है. ओके, सो दिस इज द फर्स्ट स्टेप. ओके, सो फर्स्ट स्टेप क्या है? पेशेंट को रिलैक्स होने दो. टेल द पेशेंट टू सिट इन फाउलर्स पोजिशन और सेमी फाउलर्स पोजिशन. नंबर टू, टेल द पेशेंट टू रिलैक्स, अपनी मसल्स, शोल्डर मसल्स, नेक मसल्स, फेशियल मसल्स रिलैक्स करना है. डू नॉट पुट स्ट्रेस. ठीक है, नंबर थ्री, टेल द पेशेंट टू ब्रीथ फ्रॉम द नोज. ठीक है, व्हेन द पेशेंट ब्रीथ फ्रॉम द नोज एंड माउथ शुड बी क्लोज. ठीक है, तो व्हेन यू ब्रीथ फ्रॉम द नोज, काउंट वन टू. ओके, देन आफ्टर दैट पकर और पर्स योर लिप्स. ठीक है, अपनी लिप्स को ऐसे पर्स शेप वो करना है. ठीक है, यू हैव टू ओपन योर लिप्स अ लिटिल बिट. ठीक है, सो पकर और पर्स योर लिप्स एज इफ यू आर गोइंग टू विसल. जैसे हम लोग विसल करते हैं, सो इन दैट शेप यू पुट योर लिप्स एंड आफ्टर दैट ब्रीथ आउट. ठीक है, एक्सहेल कर लो. ठीक है, ब्रीथ आउट द कार्बन डाइऑक्साइड स्लोली एंड जेंटली थ्रू द पर्स लिप. और काउंट करना है, वन टू थ्री फोर. ठीक है, सो दिस विल हेल्प यू टू एक्सहेल द कार्बन डाइऑक्साइड स्लोली. ठीक है, ये नहीं कि एकदम से कार्बन डाइऑक्साइड निकाल देंगे. ऐसे नहीं कि यू नो फ्रॉम द माउथ यू डोंट हैव टू ब्रिंग आउट विद अ फुल फोर्स. ठीक है, धीरे धीरे वो कार्बन डाइऑक्साइड निकाल देना फ्रॉम द माउथ. ठीक है, बाय मेकिंग योर लिप्स लाइक दिस, पर्स लिप्स. सो विथ रेगुलर प्रैक्टिस दिस टेक्निक विल सीम नेचुरल. ओके, सो दिस इज अ वेरी सिंपल टेक्निक. ओके, याद रखना, नोज से ब्रीथ इन करना है. जब ब्रीथ इन करते हो तो काउंट करना है, वन टू. ठीक है, फिर जब एक्सहेल करना है तो धीरे से एक्सहेल कर लो, धीरे से ब्रीथ आउट कर लो कार्बन डाइऑक्साइड को. एंड इन अ शेप ऑफ योर लिप्स शुड बी इन अ शेप ऑफ विसल और अ पर्स्ड लिप्स. ठीक है, तो एक्सहेल कर लो, वन टू थ्री फोर, काउंट कर लेना. ठीक है, यू काउंट इट इन योर हेड. ओके, एंड व्हेन यू डू इन पेशेंट, जब तुम पेशेंट के ऊपर करते हो, देन यू हैव टू काउंट. ठीक है, यू काउंट एंड लेट द पेशेंट ब्रीथ इन एंड ब्रीथ आउट. ओके, इज दिस क्लियर विद द पर्स लिप्ड ब्रीदिंग? आई हैव सेंड द यूट्यूब लिंक ऑल्सो, यू कैन चेक द यूट्यूब लिंक. ओके, इट इज the video is very nice, very effective, बहुत ही beneficial video है. Okay, clear? Is this clear? Students? Yes ma'am. Okay, so that was about glossopharyngeal breathing and pursed lip breathing. So this is the last. हाँ बोलो. को डाउट है? ओके, सो आई विल गो ऑन टू द नेक्स्ट टाइप ऑफ ब्रीदिंग, दैट इज सेगमेंटल ब्रीदिंग एक्सरसाइज. ठीक है, सेगमेंटल ब्रीदिंग, सेगमेंट मतलब एक छोटा सा पोर्शन. ठीक है, सो सेगमेंटल ब्रीदिंग इट इज परफॉर्म्ड ऑन अ सेगमेंट ऑफ लंग. ठीक है, मान लो राइट लंग या लेफ्ट लंग. ठीक है, इट डिपेंड्स ऑन द सेगमेंट ऑफ द लंग. ठीक है, यू वॉन्ट टू डू एक्सरसाइज ऑन द राइट लंग और यू वॉन्ट टू डू ब्रीदिंग एक्सरसाइज ऑन द लेफ्ट लंग, दैट डिपेंड्स. और एनी सेक्शन ऑफ द चेस्ट वॉल. ठीक है, ऊपर या नीचे. ठीक है, अपर चेस्ट वॉल और लोअर चेस्ट वॉल.
So depending upon the location, depending upon the section and depending upon the segment portion, okay, you want to do exercises on which part of the lungs, that is called as segmental breathing. ठीक है, ये इम्प्रूव करते हैं वेंटिलेशन एंड मूवमेंट. ठीक है, जो हमारी चेस्ट एक्सपेंशन हो रहा है, अब्डोमिन एक्सपेंशन हो रहा है, डायफ्राम नीचे जाते हैं जब आप इनहेल करते हो. सो दीज आर द मूवमेंट ऑफ द ऑर्गन्स. ओके, सो दिस सेगमेंटल ब्रीदिंग इज वेरी इफेक्टिव फॉर वेंटिलेशन एंड मूवमेंट. देन हाइपोवेंटिलेशन ऑकर्स इन सर्टेन एरियाज ऑफ द लंग्स because of chest wall fibrosis. So disease condition ke baare, because of disease condition, fibrosis ki wajah se ya koi bhi surgery ke baad, theek hai, lung surgery or any patient suffering from atelectasis, that is collapsed of the alveoli, or any injury to the chest wall, theek hai, gunshot ho gaya, accident ho gaya, theek hai, chest area mein, ya because of pneumonia and because of post mastectomy scar, because of the surgery. ठीक है, so because of these patient can have hypoventilation. ठीक है, अगर injury हो गया chest wall में, accident हो गया, ठीक है, bike accident और car accident, chest wall में injury हो गया, ठीक है, तो हमारी जो muscles है वो weak हो जाएगा. ठीक है, so patient is not able to breathe properly. ठीक है, hypoventilation हो जाती है, SpO2 कम हो जाएगा. ठीक है, सो इन सच कंडीशन वी नीड टू डू सेगमेंटल ब्रीदिंग. ठीक है, देयरफॉर इट इज इम्पॉर्टेंट टू एम्फसाइज एक्सपेंशन ऑफ लंग्स एंड चेस्ट वॉल. इसलिए हमें इनहेल करना, अच्छी तरह से इनहेल कर लो, सो दैट आवर चेस्ट एक्सपैंड हो जाएगा, हमारी लंग्स एक्सपैंड हो जाएगा, अब्डोमिन एक्सपैंड हो जाएगा. ठीक है, एंड डायफ्राम नीचे चले जाएगा. सो दिस इज, इट हेल्प्स इन मूवमेंट ऑफ दीज ऑर्गन्स. ओके, सो सेगमेंटल ब्रीदिंग, just remember, segmental breathing, it helps in movement and ventilation. ठीक है, movement में क्या होगा, chest wall expansion होगा, हमारी जो lungs है वो expand हो जाएगा, abdomen expand हो जाएगा और diaphragm नीचे चले जाएगा. So this is the normal movement. ठीक है, उसको we need to have these movements so that patient can breathe properly. ठीक है, is this clear with segmental breathing? किसी को doubt है? No, ma'am. Okay. So in segmental breathing, I told you that there are three types. है ना, एक है apical breathing. Number two is posterior basal expansion, and number three is lateral costal expansion or lateral costal breathing. ठीक है, तो पहले हम देखेंगे apical breathing or apical expansion. ठीक है, so in an apical expansion, हम यू टेल द पेशेंट टू सिट इन फाउलर्स पोजिशन. ओके, जो अपनी जो उनका लेफ्ट हैंड है वो चेस्ट में रखना है. ठीक है, एंड द अदर हैंड यू कैन सी राइट हैंड ऑन द थाइस एंड लेफ्ट हैंड ऑन द चेस्ट एरिया. ठीक है, ऑन द ऑन द चेस्ट. ओके, सो दिस इज हाउ यू शुड टेल द पेशेंट टू सिट, और ये है उसकी पोस्चर. ठीक है, ऐसे ऐसे ही बोलना है पेशेंट को, to do like this. Okay, and after this you tell the patient to breathe. Take it properly, breathe in, inhale, deep breathing. Okay, so this will help this is for the apical pulse or the apical expansion or apical breathing. Number two is posterior matlab piche. Take it posterior basal expansion. So we want to expand the posterior lung, the posterior part of the lungs. So this is how you should do. Okay, you tell the patient to sit. Okay, and thoda unki head ko jo head hai wo for aage thoda tilt karna hai. Theek hai, so you can see the shoulder, this is the spine. Okay, this is the shoulders. Okay, so what do you do is you put two finger. Okay, you have two fingers. ये जो थम है, दिस थम, टू थम फिंगर्स, यू पुट इट इन द सेंटर स्पाइन में. ठीक है, ओके, सो यू पुट टू, ये जो हमारी हाथ है, दोनों हाथ ऐसे करना है, ऐसे पोजीशन में करना है. ठीक है, हमारी जो थम है वो दोनों कनेक्टेड होना चाहिए. ठीक है, यू पुट लाइक दिस, ऐसे सपोर्ट करना है पेशेंट की जो बैक है. देन यू टेल द पेशेंट टू ब्रीथ. ठीक है,
टेल द पेशेंट टू ब्रीथ इन ऑक्सीजन, टेल द पेशेंट टू इनहेल, ठीक है. देन आफ्टर इनहेलिंग टेल द पेशेंट टू एक्सहेल. जब एक्सहेल करते हैं, जब ब्रीथ आउट करते हैं, तभी ये जो दो थम्स है वो एक्सपैंड हो जाएगा, ठीक है. सो दिस शोज दैट पेशेंट इज ब्रीदिंग एंड एक्सहेलिंग, ठीक है. सो दिस इज अ वेरी गुड एक्सरसाइज ऑल्सो. एंड लास्ट इज दिस इज कॉल्ड लैटरल कॉस्टल ब्रीदिंग, ठीक है. लैटरल कॉस्टल ब्रीदिंग में हमें कुछ चीजें चाहिए, जैसे बेल्ट, और अगर बेल्ट नहीं है तो यू कैन टेक एनी क्लॉथ, ठीक है. यू कैन टेक अ स्कार्फ, यू कैन टेक दुपट्टा, और यू कैन टेक एनी क्लॉथ, ओके. एंड यू पुट रेजिस्टेंस, ऐसे बांध लेना, पेशेंट को बोलना है बैठने के लिए. एंड आफ्टर सिटिंग यू टेल द पेशेंट टू पुट रेजिस्टेंस, ठीक है. ऐसे क्रिस क्रॉस कर लेना दुपट्टा से, या कोई भी कपड़ा है वो क्रिस क्रॉस कर लेना है हियर इन दी नियर दी डायफ्राम, नियर दी चेस्ट एरिया, ठीक है. सो बाई डूइंग दिस यू टेल द पेशेंट टू ब्रीथ, ठीक है. यू टेल द पेशेंट टू ब्रीथ इन ऑक्सीजन, डीप ब्रीदिंग करना है, ठीक है. सो दिस इज वेरी हेल्पफुल फॉर एक्सपैंडिंग आर लंग्स, ओके. द लैटरल कॉस्टल एरिया ऑफ द लंग्स, ओके. सो दिस इज क्लियर. किसी को डाउट है ऑन द थ्री टाइप्स? यू कैन सी द पिक्चर्स ऑल्सो, ठीक है. वेरी सिंपल पिक्चर्स, एपिकल एक्सपेंशन नंबर टू, पोस्टीरियर बेसल एक्सपेंशन, ठीक है. पोस्टीरियर मतलब पीछे, ओके, द स्पाइन एरिया. एंड लास्ट इज लैटरल कॉस्टल ब्रीदिंग और लैटरल कॉस्टल एक्सपेंशन बाई यूजिंग अ बेल्ट और बाई यूजिंग एनी क्लॉथ, ठीक है. यू आर पुटिंग प्रेशर ऑन द एब्डोमेन, ठीक है. सो बाई डूइंग दैट पेशेंट, टेल द पेशेंट टू ब्रीथ ब्रीथ प्रॉपरली, डीप ब्रीदिंग करना है, ठीक है. देन यू आर पुट, देन इट विल हेल्प इन द एक्सपेंशन, ठीक है. सो दीज आर द थ्री टाइप्स ऑफ सेगमेंटल ब्रीदिंग. इज दिस क्लियर? किसी को डाउट है यहाँ तक? यस मैम. नो मैम. ओके, सो यू सी द वीडियो ऑन ग्लॉसोफैरिंजियल ब्रीदिंग, ऑन पर्स लिप्ड ब्रीदिंग, एंड आई विल सेंड यू अनदर वीडियो यूट्यूब लिंक ऑन सेगमेंटल ब्रीदिंग, ठीक है. सो यू हैव अनदर 10-15 minutes, सो यू सी द वीडियो, बिकॉज द वीडियो इज अ लिटिल बिट लॉन्ग, मतलब इट इज 5 minutes ईच. So please check the breathing exercise, ठीक है. डायफ्रामेटिक ब्रीदिंग भी है, मैंने वीडियो भी भेजा है, तो एक बार देख लेना, तीन वीडियोज देख लेना आज, ठीक है. एंड इफ यू सी द वीडियो, यू सी द वीडियो, यू सी द प्रोसीजर, कैसे करना है, कैसे बिठाना है, कैसे क्या क्या करना है. एंड इफ यू हैव एनी डाउट्स आफ्टर सीइंग द वीडियो, देन प्लीज लेट मी नो, ओके. लेट मी नो टुमारो, टुमारो ऑल्सो यू हैव अ क्लास विथ मी. Okay, so inform me if you have any doubt. All right.